तो गाइस आज हम सोल्डिंग स्टैंड बनाने वाला है इस लकड़ी की मदद से। तो पहले हम ये लकड़ी लेंगे, फिर बाद में मैंने ये टायर से ये गोल स्प्रिंग बनाई है और लकड़ी में 2 छेद कर दिए हैं। तो चलिए इसको फिट करते हैं। इसको इधर डालेंगे, फिर प्लायर की मदद से हम इसको मोड़ देंगे, फिर और एक बार मोड़ कर इसको इस खांचे से बाहर निकाल देंगे। फिर इसको अच्छी तरह से खींचकर मोड़ देंगे अंदर की साइड। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये बिल्कुल सही बन चुका है। तो चलिए इसमें अब हम फोल्डिंग को स्टैंड करके देखते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये एकदम परफेक्ट फिट हो चुका है इसमें। तो आप ऐसा करके आप घर में अपना सोल्डिंग स्टैंड भी बना सकते हैं। थैंक यू।